दोस्तों हाल में ही ये एक मरा हुआ बाज मिला है जिसके ऊपर जीपीएस ट्रैकर लगा हुआ था। आप अल्लाह की कुदरत देखकर हैरान रह जाएंगे कि बाज अपनी जिंदगी में कितना ज्यादा ट्रेवल करता है। ये जीपीएस ट्रैकर कई साल से बाज के साथ मौजूद था। दरअसल इस बाज का मालिक ये देखना चाहता था कि इतने अरसे में ये बाज कहां कहां जाता है और इस जीपीएस ट्रैकर पर उसके मालिक का पता भी लिखा हुआ था। और दोस्तों जैसे ही जीपीएस ट्रैकर को कंप्यूटर से कनेक्ट किया गया तो ये डाटा सामने आया जो बता रहा था कि बाज ने इन सालों में कई हजार किलोमीटर का फासला तय किया था और कभी कभार तो ये अफ्रीका को भी क्रॉस कर जाता था, लेकिन ये अपने पूरे सफर में कभी भी समुद्र के ऊपर से नहीं गुजरा।